आइए लखनऊ का सफर करते हैं। एक शायर जो लखनवी तहजीब को अपने सीने से लगाए फिरता है, वो शख्स जो कानपुर से लखनऊ, लखनऊ से नोएडा या दिल्ली और दिल्ली से फिर वापस लखनऊ जाता है, लेकिन लखनऊ जो उसके सीने में आबाद है उसको कहीं गुम नहीं होने देता है, कहीं खोने नहीं देता है। वो लखनऊ उसकी आंखों में झलकता है, उसकी शायरी में झलकता है, उसके तरन्नुम में झलकता है, जिसे हम हसन काज़मी के नाम से जानते हैं। मैं जनाब हसन काज़मी साहब से बहुत अदब से गुजारिश कर रहा हूँ, हमारे साथी रह चुके हैं, पहले दूरदर्शन में वो न्यूज़ पढ़ते थे, फिर सहारा टीवी में खबरें पढ़ी, मुशायरों का टूट हिस्सा जनाब हसन काज़मी। बहुत से अशार आपको याद होंगे, तलत अजीज साहब ने भी उनको गाया है। और ख़ास बात यह है कि अक्सर सिंगर अलग से धुन तैयार करते हैं, लेकिन तलत अजीज साहब ने जो उनकी गज़ल गाई है खूबसूरत यहाँ की मेरी, वो धुन खुद हसन काज़मी साहब ने तैयार की थी। ये इनका कमाल है, बम्बई या मुंबई का इस्तेमाल कर रहे हैं। बहुत बहुत शुक्रिया। मैं अपने दोस्त, अपने भाई साजिद आज़मी साहब को मुबारकबाद देता हूँ। क्या खूबसूरत महफिल सजाई। तादाद ज़रूर कम है, लेकिन मैं समझता हूँ कि एक शख्स की इतला शख्सियत के बराबर है। जिस मुस्तैदी के साथ और जिस सुखन फहमी के साथ आप सुन रहे हैं और शोरा कराम को नवाज रहे हैं, मैं समझता हूँ कि इससे बड़ी खूबसूरत महफिल मैंने बम्पर में नहीं पढ़ी है। शोर शराबा सुना है, लेकिन आज पहली दफ़ा देख रहा हूँ कि आप सब बड़े छड़े छड़ाए के गाए हुए हैं। आज यहाँ पर बहुत ज़्यादा शोर कराम। कुछ गज़लों की फरमाइश थी, तो मैं चाह रहा हूँ कि एक दो शेर गज़लों से सुन के मैं इख्तिसार का भी मुज़ाहरा करूँ। और तमाम शोरा, बहुत अहम शोरा हैं जो इस महफिल में बैठे हुए हैं, आप थोड़ी सी तवज्जो चाहूँगा आप सबको। हमारी बहनें भी बैठी हुई हैं यहाँ पर, तो मैं एक मतलब एक शेर से आगाज़ करता हूँ। नील गगन पर, नील गगन पर सुनते तो है, नील गगन पर सुनते तो है, कुदरत रहती है। नील गगन पर सुनते तो है, कुदरत रहती है। एक जगह छोड़ दीजिए। नील गगन पर सुनते तो है, कुदरत रहती है। लेकिन माँ के पाँव के नीचे, लेकिन माँ के पाँव के नीचे जन्नत रहती है। नील गगन पर सुनते तो है, कुदरत रहती। ये शेर आपके हवाले कर रहा हूँ कि रूखी सूखी खाकर पूरा कुनबा पलटा है। रूखी सूखी खाकर पूरा कुनबा पलटा है। माँ रहती है जब तक घर में बरकत रहती है। माँ रहती है जब तक घर में बरकत रहती है। लेकिन माँ के पाँव के नीचे जन्नत रहती है। नील गगन पर सुनते तो है, कुदरत रहती है। बहुत बहुत शुक्रिया। आप इसी संजीदगी के साथ, उसी खामोशी के साथ सुनने। एक मतलब एक शेर आपको नज़र कर रहा हूँ। मैं तेरी आँख में आंसू की तरह रहता। क्या कहने हैं बाबा। मैं तेरी आँख में आंसू
सब मेरे चाहने वाले हैं, मेरा कोई नहीं। सब मेरे चाहने वाले हैं, मेरा कोई नहीं। सब मेरे चाहने वाले हैं, मेरा कोई नहीं। मैं भी इस मुल्क में उर्दू की तरह रहता हूँ। मैं भी इस मुल्क में उर्दू की तरह रहता हूँ। मैं तेरी आँख में आंसू की तरह रहता हूँ। एक मतलब एक शेर बहुत हो। गाँव लौटे शहर से तो क्या क्या सादगी अच्छी लगी। गांव लौटे शहर से तो सादगी अच्छी लगी। गाँव लौटे शहर से तो सादगी अच्छी लगी। हमको मिट्टी के दिए की रोशनी अच्छी लगी। हमको मिट्टी के दिए की रोशनी अच्छी लगी। गाँव लौटे शहर से। एक शेर आपके हवाले कर रहा हूँ कि बासी रोटी सेंक कर जब नाश्ते में माने दी। बासी रोटी सेंक कर जब नाश्ते में माने दी। हर अमीरी से हमें ये मुफलिसी अच्छी लगी। शहर से तो सादगी अच्छी लगी। बहुत खूब। एक मतलब एक शेर कि दोस्ती की कोई कीमत नहीं मिलने वाली। दोस्ती की कोई कीमत नहीं मिलने वाली। ओ बेवफा तुझसे मोहब्बत नहीं मिलने वाली। बेवफा तुझसे मोहब्बत नहीं मिलने वाली। शेर आपके हवाले कि माँ के कदमों के तले ढूंढ ले जन्नत अपनी। माँ के कदमों के तले ढूंढ ले जन्नत अपनी। माँ के कदमों के तले ढूंढ ले जन्नत अपनी। वरना तुझको कहीं जन्नत नहीं मिलने वाली। बेवफा तुझसे मोहब्बत नहीं मिलने वाली। आखिर में एक गजल वही जिसकी तरफ इशारा कर रहे थे। गजल आपकी सुनी, पहरा सुनी, तमाम सिंगर से भी सुनी। सिर्फ एक मतलब आपके नस्ल करके इजाजत चाहूंगा। खूबसूरत है आँखें तेरी, खूबसूरत है आँखें तेरी। रात को जागना छोड़ दे। खूबसूरत है आँखें तेरी, खूबसूरत है आँखें तेरी। रात को जागना छोड़ दे। खुद बखुद नींद आ जाएगी। खुद बखुद नींद आ जाएगी। तू मुझे सोचना छोड़ दे। सूरत है आँखें। क्या कहने के बाद